नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गिरीश। आप देख रहे हैं गिरीश पेट्स यूट्यूब चैनल। और काफी दिनों बाद मैं इस इंट्रो का यूज कर रहा हूं, तो आपने थंबनेल देख लिया होगा और टाइटल भी पढ़ लिया होगा कि आज हम क्या बनाने वाले हैं। तो यहां मैं फिर से बता देता हूं कि आज हम बनाने वाले हैं एक पॉकेट वेंटिलेटर, जो कि काफी ज्यादा साइज में छोटा है और काफी अच्छे तरीके से वर्क करता है। और इसमें मैंने एक खास फीचर भी ऐड किया है जो कि आपको काफी ज्यादा पसंद आएगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, मैंने यहाँ पर एक छोटी सी बॉटल लिया और मैंने इस बॉटल के नेक वाला पोर्शन को कट कर दिया है। और उसके बाद इस ढक्कन के अंदर का जो पोर्शन है सर्कल वाला, आप देख सकते हो, उसको हम कट कर लेंगे। उसके बाद मैंने यहाँ पर एक छोटा सा क्रीम वाला डब्बा लिया है, आप लोग देख सकते हो, जो कि सभी के घर में आसानी से मिल जाएगा। और उसके बाद हम इस ढक्कन में एक होल बना देंगे जहां पर हमारी जो बॉटल वाली नेक है वो आसानी से फिट हो जाए। और इसका यूज मैं आपको वीडियो के लास्ट में बताऊंगा। उसके बाद यहाँ पर मैंने एयर कंप्रेसर लिया है, आप लोग देख सकते हो। तो यहाँ पर मैं ज्यादा आरपीएम वाली पंप का यूज करूंगा। और उसके बाद मैंने यहाँ पर स्विच लिया, आप लोग देख सकते हो, आप कोई से भी स्विच का यूज कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर मैं 5 वोल्ट की डीसी सॉकेट का भी यूज कर रहा हूं, आप लोग देख सकते हो। सबसे पहले इस मोटर के पॉजिटिव और नेगेटिव के साथ दो वायर को शोल्डर कर लेंगे। और आप लोग देख सकते हो, जो रेड वाली वायर है वो पॉजिटिव है और ये जो रेड वाली वायर है उसको हम इस सॉकेट के पॉजिटिव के साथ शोल्डर कर लेंगे और ब्लैक वाली वायर को इस सॉकेट के नेगेटिव के साथ शोल्डर कर लेंगे। तो अगर आप इस वीडियो को स्किप करने की सोच रहे हो तो बिल्कुल भी मत करना, तो वीडियो को लास्ट तक देना। और अगर वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक भी कर देना। उसके बाद इस रेड वाले वायर को बीच से कट कर देंगे और इन दोनों वायर को स्विच के साथ शोल्डर कर लेंगे। उसके बाद इस पूरे सिस्टम को इस कंटेनर के अंदर इंस्टॉल कर देंगे। उसके बाद इस कंटेनर में एक होल बनाएंगे जहां से कि हमको पाइप बाहर निकालना है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, मैंने इस कंप्रेसर के साथ एक पाइप को कनेक्ट कर दिया है। तो अब इसमें एक मेन फीचर को ऐड करेंगे। उसके लिए मैंने यहाँ पर एक छोटा सा बॉटल लिया, आप लोग देख सकते हो, और मैं इसके ढक्कन में 2 होल बना लूंगा कुछ इस प्रकार से। उसके बाद इस कंप्रेसर में जो पाइप आई थी उस पाइप को हम इस ढक्कन के अंदर इस प्रकार से डाल लेंगे और ये पाइप ज्यादा नीचे की तरफ नहीं जाएगा। और उसके बाद मैंने एक और पाइप लिया है जो कि इसी ढक्कन के दूसरे होल से डालेंगे और ये पाइप जो है वो थोड़ा नीचे की लेवल पर रहेगा। और उसके बाद इसको बॉन्ड टाइप की मदद से लीक प्रूफ भी बना देंगे। तो यहाँ पर मैंने एक मास्क लिया है, आप लोग देख सकते हो, और मैं इसको कुछ इस प्रकार से कट कर लूंगा। और आप लोग देख सकते हो, यहाँ पर इस मास्क में 3 लेयर निकल कर आ रही हैं और मेरे को इस तीनों लेयर को इस ढक्कन के ऊपर कुछ इस प्रकार से लगा लेना है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, मैंने इस मास्क के लेयर को इस ढक्कन के ऊपर कुछ इस प्रकार से लगा लिया है। और इसके बाद इसको इस कंटेनर के ढक्कन के ऊपर भी लगा लेंगे और इसको मैं बॉन्ड टाइट की मदद से अच्छे तरीके से चिपका लूंगा। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, मैंने इस कंटेनर के ऊपर इसके ढक्कन को लगा लिया है। और उसके बाद मैंने यहाँ पर एक बॉटल लिया है और इसमें मैं पानी भर लिया हूं, आप लोग देख सकते हो। और इसके बाद इसका जो ढक्कन है इस प्रकार से इसको लगा लेंगे। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, हमारा जो सेटअप है वो कंप्लीट हो चुका है। तो चलिए अब इसको चेक करके देखते हैं। और यहाँ पर मैंने 5 वोल्ट के चार्जर को कनेक्ट कर दिया है और जैसे ही मैंने इसके स्विच को ऑन किया, आप लोग देख सकते हो, हमारे जो बॉटल में पानी है वहां पर बबल उठना शुरू हो चुका है। और उसके बाद भी आपको चेक कराने के लिए मैंने यहाँ पर ग्लास में पानी भरकर रखा है और आप लोग देख सकते हो, हमारे जो ग्लास में पानी है वहां पर भी बबल उठ रहे हैं। सो कुछ इस प्रकार से वर्क करता है। और यहाँ पर हमने फिल्टर के तौर पर जो 3 लेयर मास्क की यूज की थी, आप इसको फिर से रिप्लेस कर सकते हो अगर एक बार ये गंदा हो जाएगा तो। फ्रेंड्स, आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना इस वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। आप चाहो तो मुझे इंस्टाग्राम में फॉलो कर सकते हो, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया हुआ है। मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, थैंक्स फॉर वॉचिंग।